हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं क्लिस्टिन डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों क्लिस्टिन डीएक्स सिरप के इस्तेमाल करने से कौन कौन से फ़ायदे होते हैं, इस सिरप के अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, क्लिस्टिन डीएक्स सिरप के इस्तेमाल करने से कौन कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं और कितनी मात्रा में इस सिरप को इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों क्लिस्टिन डीएक्स सिरप की बात करें तो इसको एरिस फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। दोस्तों इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर दो तरह के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, क्लोरफेनामाइन मिलेट 2 mg और टेक्स्टोमिथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg। दोस्तों इन दोनों इंग्रेडिएंट को इसके अंदर इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों प्राइस की बात करें 104 रुपये में ये 100 ml की पैकेजिंग में ये क्लिस्टिन डीएक्स सिरप आता है। दोस्तों इसका जो प्राइस है समय के हिसाब से इंक्रीज़ होता रहता है, इस समय जो इसका प्राइस है वो उधर मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों इस क्लिस्टिन डीएक्स सिरप का कब इस्तेमाल किया जाता है, इसका जो इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों यदि आपको ड्राई कफ हो जाती है, सूखी खांसी, दोस्तों सूखी खांसी को दूर करने के लिए बहुत अच्छा काम करता है ये क्लिस्टिन डीएक्स सिरप। उसके साथ साथ दोस्तों ये आपको जो सर्दी जुकाम जैसी समस्या हो जाती है तो उस कंडीशन में भी दोस्तों ये क्लिस्टिन डीएक्स सिरप बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों ये आपके सर्दी जुकाम खांसी स्पेशली ड्राई कफ में ये बहुत अच्छा काम करता है। उसके साथ साथ दोस्तों आपको छींके आना, गले में खराश होना, रनी नोज़ की समस्या रहना, गीली आंखें होना, तो इन सभी कंडीशन में भी ये क्लिस्टिन डीएक्स सिरप बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों ये एरिस फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया गया एक जेनेरिक मेडिसिन है। इस पे जो दोस्तों एमआरपी दी होती है जो बहुत ज़्यादा होती है, मगर ये दोस्तों जेनेरिक होने के कारण आपको किसी भी केमिस्ट या मेडिकल शॉप पे आसानी से 40 से 50 रुपये में हाफ प्राइस में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो एक एडल्ट व्यक्ति को 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसकी जो बोतल होती है सिरप की, इसको इस्तेमाल करने से पहले एक बार अच्छे से हिला लें, उसके बाद ही इस सिरप का इस्तेमाल करें। दोस्तों इस सिरप के इस्तेमाल करने से आपको कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। आपको मतली हो सकती हैं, उल्टियाँ हो सकती हैं, नींद आने की समस्या हो सकती है। ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं जो इस्तेमाल करने से किसी किसी पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो अपनी डॉक्टर की देखरेख में ही करें, अननेसेसरी आप इस सिरप का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। दोस्तों दवाइयों से जुड़ी छोटी मगर महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।